जितना भी ये पूरा वायर जो नीचे लटका हुआ है इसको इंजीनियर पीएमएस कर रहे हैं। अब जैसा कि वायर में हम लोग जब टाई लगाते हैं तो आप लोग देखते हैं टाई धूप में बारिश में पिघल के गल के टूट जाती है। ठीक है, ये हमने बैचलर लगाई जियो फाइबर का कनेक्शन लगाई। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारी जियो फाइबर की लाइन है। ठीक है, इधर आइए, ये देखिए ये हमारी जियो फाइबर की लाइन है। ये अभी लूज पड़ी हुई है, ये पूरी लूज है। अब इसे बोलते हैं ये है बैचलर। इस बैच प्लेन की मदद से जितना भी ये पूरा वायर जो नीचे लटका हुआ है इसको हम इस पर एक क्लैंप लगाते हैं। ये सीढ़ी है जियो फाइबर की सीढ़ी और ये देखिए कैसे क्लैंप लगता है। बोलने के बाद ग्रुप पे ऐसे बताएं वायर पैच लगाएं। जूम करके दिखा दूँ। ये रहा बैच क्लैम्प। ये बैच क्लैम्प लगाने का ये फ़ायदा है कि ये बैच क्लैम्प ना तो धूप में गले, बैच क्लैम्प लगाने से होता है धूप में लगा ये गलेगा ना बारिश में इसका कोई नुकसान होगा। और इससे हमारा ये पूरा वायर है, ये जियो फाइबर का वायर है। देखिए इसे कितना भी खींचिए ये ढीला नहीं पड़ेगा। कभी भी हमारा ये जियो का वायर है कभी ढीला नहीं पड़ेगा। अब इस पर हम लोग इसको बोलते हैं S2 PMS। ये हमारे इंजीनियर पीएमएस कर रहे हैं। इसको प्रॉपर इसमें यहाँ पे लूप बनाया जा रहा है। इसमें लूप इसमें इसलिए बनाया जाता है जिससे कि ये हमारा फाइबर है खींचे ना हो। पहली सेफ्टी तो ये क्लैंप लगा दिया फाइबर में, ठीक है। दूसरा ये हम इसके अंदर लूप बना रहे हैं।